ये स्पाइसी कुरकुरी टेस्टी से भिंडी मसाला देख रहे हो, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो सबसे पहले भिंडी को लंबे लंबे टुकड़ों में काट लेंगे। अब एक पैन में ऑयल लेंगे, थोड़ा सा जीरा, राई, हींग डाल के इसे हल्का सा पकने के बाद इसमें बारीक कटे हुए प्याज, बारीक कटे हुए टमाटर, धनिया, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, नमक, थोड़ा सा सौंफ और भिंडी डाल के इसे नरम होने तक पका लेंगे। अब इसमें नींबू ऐड कर लेंगे और थोड़ा कस्तूरी मेथी डाल देंगे और ऊपर से धनिया, हरा धनिया ऐड कर लेंगे। तो बन के तैयार है। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें।